यूनाइटेड स्टेट्स कोलोराडो नदी पर बने हूवर बांध नाम के एक बांध पर ग्रेविटी का नियम फेल हो जाता है। आपको यह सुनकर थोड़ा अजीब लगेगा, लेकिन सच यही है। एक तो यह कि इस बांध की बहुत ज्यादा ऊंचाई है। यह बांध धनुष के आकार में बनी हुई है। इस बांध पर चलने वाली तेज हवाएं हमेशा नीचे से ऊपर की तरफ आती है और यही एक कारण है कि अगर कोई बोतल से पानी नीचे की ओर डालेगा तो वह पानी तेज हवाओं के साथ हमेशा ऊपर की तरफ ही आएगा। और आप ऐसी बातों को जानने में दिलचस्पी रखते हैं तो हमारे साथ जुड़े रहिए।